दोस्तों पानी के अंदर रहने वाले कुछ ऐसे जीव जो बहुत ही खतरनाक होते हैं और अगर कोई आदमी गलती से इसके सामने आ जाता है तो इसके सामने टिकना बहुत ही मुश्किल होता है। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे ही जीव के बारे में बताने वाले हैं जो बहुत ही खतरनाक है और इसके सामने जाना मतलब मौत को दावत देना है। दोस्तों बहुत ही कमाल की जानकारी देने वाले हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा और हमें अपना छोटा भाई समझकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों शार्क मछली के बारे में तो आपने सुना ही होगा, लेकिन इसके बारे में कुछ ऐसी बातें जो आपको पता नहीं होगा। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि शार्क मछली के मुंह में 50 दांत होते हैं और ये 7 लाइन में उगा होता है और ऐसे में अगर कोई आदमी इसके सामने आता है तो मिनटों में खेल खत्म कर देता है। शार्क मछली के दांत टूटने के बाद 1 हफ्ते में दोबारा हो जाता है। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि शार्क मछली बिना संभोग किए भी बच्चे पैदा कर सकती है।